फाइनली आप देख सकते हैं किस तरह का ये हीटर है घरेलू यूज़ के लिए। तो मतलब 15 साल से कम के उम्र के बच्चे लोग इसको, आप लोग इसे एक्सपेरिमेंट को यूज़ मत कीजिए, बहुत ही हार्मफुल है। तो अगर गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, और हमारे चैनल पर नहीं होगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बस करिए ये लौने में